नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका खेती गाड़ी यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैसी फर्ग्यूसन 1035 ट्रैक्टर के मॉडल्स के बारे में। जी हाँ, काफ़ी सारे किसान भाइयों ने हमसे रिक्वेस्ट की थी कि हम 1035 के वेरिएंट्स के ऊपर एक वीडियो बनाएं। तो भाई किसान भाइयों ने कहा और हमने बना दिया। तो आज के इस वीडियो में हम 1035 के पूरे वेरिएंट्स के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पता चले कि वह आखिर कौन सा वेरिएंट आपके लिए सुटेबल है और कौन से वेरिएंट में क्या फीचर्स है और हर एक वेरिएंट अलग कैसे है। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए खेती गाड़ी चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। सबसे पहले बात करें अगर इंजन की, तो पुराने 1035 DI में आपको मिलता है सिम्सन S324 T3A इंजन जो 36 हॉर्स पावर की क्षमता के साथ आता है। वहीं बात करें अगर 1035 DI महाशक्ति ट्रैक्टर की, तो इसमें आपको सिम्सन का ही 337 T3A इंजन मिलता है जो लगभग 39 हॉर्स पावर की क्षमता के साथ आता है। वहीं बात करें अगर 1035 DI प्लैनेटरी प्लस और नए 1035 DI मॉडल की, तो इसमें आपको 337.1 T3A इंजन मिलता है जो कि 40 हॉर्स पावर में आता है। बात करें अगर 1035 DI टनर मॉडल की, तो उसमें भी आपको S337 T3A इंजन मिलता है 40 हॉर्स पावर वाला। यानी कि 1035 ट्रैक्टर की श्रेणी में आपको 3 अलग अलग इंजन मिल जाते हैं 5 वेरिएंट में। वहीं बात करें अगर इंजन के स्पेसिफिकेशंस की, तो पांचों ही मॉडल में आपको 2400 सीसी का 3 सिलेंडर इंजन मिलता है इनलाइन FIP के साथ। बात करें अगर क्लच की, तो पुराने 1035 मॉडल में आपको मिलता है सिर्फ सिंगल क्लच। तो वहीं महाशक्ति मॉडल में आपको मिलता है ड्यूअल ड्राई टाइप क्लच। तो वहीं महाशक्ति मॉडल में आपको सिंगल और ड्यूअल दोनों ही ऑप्शन दिए गए हैं। तो वहीं प्लैनेटरी प्लस 1035 DI और टनर मॉडल में आपको ड्यूअल क्लच मिल जाता है। बात करें अगर ट्रांसमिशन सिस्टम की, पुराने 1035 DI मॉडल में आपको स्लाइडिंग मेश गियरबॉक्स मिलता था। तो वहीं 1035 महाशक्ति और नए 1035 DI में आपको स्लाइडिंग मेश गियरबॉक्स के साथ ही पार्शियल कांस्टेंट गियरबॉक्स परचेस करने का ऑप्शन मिल जाता है। और वहीं प्लैनेटरी प्लस और टनर मॉडल में आपको फिक्स पार्शियल कांस्टेंट मेश गियरबॉक्स ही देखने को मिल जाएगा। बात करें अगर गियर स्पीड्स की, तो पुराने 1035 DI में आपको 6 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर मिलते थे। बाकी के तीनों ही मॉडल में आपको 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर मिलते हैं। भाई बात करें अगर PTO की, 1035 DI आपको 540 RPM देता है लगभग 1650 RPM पर। तो वही बाकी के 4 वेरिएंट जैसे टनर, प्लैनेटरी प्लस, महाशक्ति और 1035 DI नया मॉडल आपको 540 RPM देते हैं लगभग 1500 RPM पर। तो भाई आप अगर कंपेयर करोगे तो मैसी फर्ग्यूसन के ट्रैक्टर काफी कम RPM पर 540 PTO पावर देते हैं, जो कि अच्छी बात है डीजल बचाने के लिए। बात करें अगर लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो पांचों ही मॉडल में आपको 1100 किलोग्राम तक की लिफ्टिंग कैपेसिटी दी हुई है कंपनी ने। साथ ही बात करें अगर ओवरऑल लेंथ की, जो पेरनी करते वक्त काफी जरूरी होती है, पुराने 1035 DI में आपको मिलती है 3120 mm की ओवरऑल लेंथ। तो वहीं नए 1035 DI मॉडल में आपको मिलती है 3320 से लेकर 3340 mm तक की ओवरऑल लेंथ। और बाकी के तीनों मॉडल आपको देते हैं 3340 mm की ओवरऑल लेंथ। वहीं बात करें अगर ओवरऑल व्हील बेस की, तो 1035 पुराने वाले मॉडल में आपको मिलता है 1830 mm का व्हील बेस और DI महाशक्ति मॉडल में आपको मिलता है 1785 mm का व्हील बेस। तो वहीं प्लैनेटरी प्लस और नए 1035 DI में आपको मिलता है 1785 से लेकर 1935 mm का व्हील बेस। DI टनर में भी आपको 1935 mm का व्हील बेस मिलता है। इसलिए हम आपको 1035 में DI टनर मॉडल लेने की सलाह देते हैं। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि पूरे वीडियो से आपको 1035 DI के सारे मॉडल्स के बारे में जानकारी मिल गई होगी। साथ ही आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहते हैं नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए, हम उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। साथ ही सब्सक्राइब कीजिए खेती गाड़ी चैनल को ताकि ट्रैक्टर से जुड़े नवनवीन वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। और हाँ, अगर आप 1035 DI मॉडल खरीदना चाहते हो तो आप हमारे खेती गाड़ी मोबाइल एप्लीकेशन पर जाकर इस मॉडल के लिए इंक्वायरी कर सकते हो। हमारे एग्जीक्यूटिव्स आपको कॉल करके इस मॉडल के बारे में सारी जानकारी दे देंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।